भाई अपने इंडिया के अंदर Xiaomi 14 Pro का एक अलग ही क्रेज़ देखने को मिल रहा है। मतलब इसका जो क्रेज़ है ना वो बंदों के अंदर ख़त्म ही नहीं हो रहा है, क्योंकि ये डिवाइस आता है 65,000 के आसपास और इस डिवाइस के अंदर जो फीचर्स देखने को मिलते हैं वही सेम फीचर आपको सैमसंग के S24 अल्ट्रा के अंदर देखने को मिल जाते हैं, जो कि डिवाइस आता है 1 लाख से 1.5 लाख के बीच में। यही कारण है इंडिया के अंदर इस फ़ोन का इतना क्रेज़ बनाने का। तो भाई यार मुझे कमेंट करके आप लोग ज़रूर बताना, क्या आप भी इस डिवाइस को परचेस करना चाहोगे 65,000 के अंदर।